what we would be starting with is basically what is chemical engineering. Very briefly, I would just like to tell you these are three simple definitions jo maine net se liye hue hain. It is not my definition or something, but this definition of chemical engineering yahan rakhne ka ek bahut important aim hai. आप लोगों में से भी कई सारे लोगों को ये डाउट है व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन केमिकल इंजीनियरिंग एंड केमिस्ट्री. और कई बार आप लोगों ने फेस भी किया होगा, माइट बी एज अ फैकल्टी आल्सो, मंगेश सर, वागेला सर, वी आल्सो फेस दिस थिंग. बाहर कई सारे लोग दे स्टार्ट आस्किंग अस कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूलर फॉर्मूलाज, ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है तो इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, व्हाट इज द सिंथेसिस ऑफ दिस सो एंड सो थिंग. द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग दैट एज अ स्टूडेंट आप लोग सबको पता होना चाहिए इज दैट केमिकल इंजीनियरिंग इज नॉट अ बेसिक साइंस. It is the application of basic science. So chemical engineering is the study and practice of transforming at large scales. Chemical engineering mein we manufacture, we produce things on a large scale, physical scale. Whereas in pure science, BSc, MSc chemistry ke andar, then do new discoveries at the molecular levels, at the micro levels. Aur hum log yahi cheez ko large scale pe, we try to produce them. So the area is totally different. ओके फॉर टेंजिबल इंप्रूवमेंट. टेंजिबल वर्ड का मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है. टेंजिबल मीन्स समथिंग दैट यू कैन टच, यू कैन फील, आप छू सकते हैं. बिकॉज हियर वी आर नॉट टॉकिंग ऑफ मॉलिक्यूल्स, हम लोग यहाँ मॉलिक्यूल्स की बात नहीं कर रहे, हम यहाँ पे बॉन्ड्स की बात नहीं कर रहे, हम यहाँ पे एनर्जी की बात नहीं कर रहे. वी आर टॉकिंग ऑफ लिक्विड्स, वी आर टॉकिंग ऑफ सॉलिड्स, वी आर टॉकिंग ऑफ कैटलिस्ट. हम ऐसी चीजों की बात कर रहे हैं जिसमें हम लोग छू सकते हैं, वी कैन टच इट. टेंजिबल इंप्रूवमेंट्स टू द ह्यूमन कंडीशन. Such transformations are executed to produce other useful substances or energy and lie at the heart of vast segments. Chemical engineering ke andar chemical industry, petrochemical, pharmaceutical, electronic, bahut sare sectors hain. All these are considered under chemical engineering. The branch of engineering that deals with the technology of, again, dusri definition, large scale chemical production and the manufacture of products through chemical processes. Next definition, chemical engineering is the discipline responsible for the conception and design of processes for the purpose of production, transformation and transportation of materials. Ye sare definitions make us very clear that chemical engineering is totally different from chemistry. Ye aap logo ko sabse pehle samajhna padega, because as chemical engineers jab aap log aage jayenge, you will face this question many times in your life. What is the difference between chemical engineering or chemistry? In dono ke beech mein difference kya hai? Okay. Now, just to brief, what is the scope of chemical engineering? Today, chemical engineering people say that we don't have proper jobs, the job scenario is poor, campus placement is poor, but it's not that accurate. I think chemical engineering has the biggest scope. It can have as good scope as mechanical as well as electrical engineering. उसके जितना या फिर आई वुड से इवन उससे ज्यादा और वाइड स्प्रेड एप्लीकेशन है केमिकल इंजीनियरिंग. दिस इज वन ऑफ द कोर ब्रांचेस ऑफ इंजीनियरिंग. ऑयल एंड गैस, डाइज एंड पिगमेंट्स, फर्टिलाइजर्स, फार्मास्यूटिकल्स, केमिकल्स एंड इंटरमीडिएट्स, डिफेंस एंड मिलिट्री, दीज आर सम ऑफ द मोस्ट कॉमन एंड प्रीडोमिनेंट एरियाज व्हिच आई हैव मेंशनड. इसके अलावा भी बहुत सारे फील्ड्स है जहाँ पे वी यूज केमिकल इंजीनियरिंग. कमिंग इन टू ग्रेजुअली हम लोग बड़े से स्टार्ट करके धीरे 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 वी आर मूविंग, वी आर नैरोइंग डाउन आवर कंसेप्ट. We are trying to move into mass transfer operation. Guys, the definition of mass transfer operation is very important to understand. Is definition ko samajhna bahut zyada zaruri hai. Okay, it is a net, spontaneous and irreversible movement. Ye teen words jis din aap samajh gaye mass transfer operation ke andar koi bhi concept aap logo ko difficult nahi lagega, and you would be easily able to identify whether this operation falls in mass transfer operation or not. Ek hai net, ek hai spontaneous, ek hai irreversible. What does the word net mean? जब भी मैं दो phases को contact में लेके आता हूँ, at that time initially components will start moving from one phase to another phase and from the second phase to the first phase. काफी सारा movement होगा. But after some time, when the equilibrium is reached, there will be some overall net movement. एक component एक phase से दूसरे phase में गया होगा और दूसरा कोई भी एक component might be दूसरे phase से first phase में आया होगा. So what we are considering is the net. शुरुआत में suppose movement ज्यादा है, बाद में धीरे धीरे कम होगा, and at one point the quantity becomes fixed in both of them. So that is what is known as net. Second word is spontaneous. Spontaneous का मतलब it happens of its own. वो खुद से होता है, आपको बाहर से एनर्जी देनी नहीं पड़ती. That is the very important characteristic as far as mass transfer operation is concerned. Spontaneously होता है.
And the third one is irreversible. Okay, irreversible is also the most important criteria of mass transfer operation. अब दो phases को contact में लेके आइए, component A moves from phase 1 to phase 2. थोड़ी देर में उसका mass transfer होते रहेगा. After some time, once it reaches equilibrium, एक बार equilibrium में पहुंच जाए, उसके बाद the composition of both the components will remain constant. जो net में कहा मैंने, same उसी तरह से. Now, unless and until you change the equilibrium condition, आप temperature, pressure, concentration, composition कोई चीज को change करें, तो ही यहाँ से अब कोई movement होगा. Otherwise, the movement has ceased. Equilibrium attain हो चुका है. Now, it will not have any movement. Okay, so mass transfer operation is a net spontaneous and irreversible movement of mass of a given component from one location to another. कोई भी एक component जब overall कितना move होता है, अपने आप से move होता है, और move होने के बाद final equilibrium के बाद it does not change. It's irreversible. That is what is known as mass transfer operation. अब यहाँ पे from one location to another location का मतलब एक stream से दूसरे stream में हो सकता है. It can be from one phase to another phase. It can be from one fraction to another fraction. And mass transfer हमेशा याद रखिएगा, mass transfer always happens by virtue of concentration difference. जैसे heat transfer happens because of temperature difference, वैसे ही mass transfer होता है हमेशा because of concentration difference between two phases, streams, points, whatever. Okay, I hope you understand this. The last point here is unit operation versus unit process. I hope most of you guys know this. जहाँ पे, to put it very simple, एकदम simple terms में समझाऊँ मैं आपको, so that you can never get confused between this. जहाँ पे भी कोई chemical reaction होता है, whenever a chemical reaction happens, that is what is known as a unit process. और जहाँ पे there is no reaction, no new component is produced, no older components are destroyed, just एक कंपोनेंट एक जगह से दूसरे फेज में जा रहा है, दैट इज व्हाट इज नोन एज यूनिट ऑपरेशन. दिस डेफिनेशन शुड मेक इट वेरी क्लियर टू यू गाइस. जब भी अगली बार आपको कोई भी प्रोसेस दिया जाए, यू शुड बी इजीली एबल टू आइडेंटिफाई कि ये एक यूनिट ऑपरेशन है या फिर ये एक यूनिट प्रोसेस है. ओके, सो दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. कमिंग इन टू डिस्टिलेशन, मैं हमेशा कहता हूँ दैट व्हाट पर्सनली आई फील इज मास ट्रांसफर ऑपरेशन इज द हार्ट ऑफ केमिकल इंजीनियरिंग. केमिकल इंजीनियरिंग के अंदर अगर मुझसे कहा जाए सबसे इंपॉर्टेंट या माइट बी सबसे इंटरेस्टिंग, सबसे प्रैक्टिकल एप्लीकेशन वाला सब्जेक्ट कौन सा है, सो आई वुड यूनानिमसली से मास ट्रांसफर ऑपरेशन. और मास ट्रांसफर ऑपरेशन के अंदर इफ आई एम टू सिलेक्ट अ टॉपिक और अ यूनिट ऑपरेशन और अ मास ट्रांसफर ऑपरेशन विच इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट, आई वुड ऑलवेज से दैट इज डिस्टिलेशन. आप लोग सबको पता है What is the symbol of any chemical engineering? कोई भी chemical engineering का symbol क्या होता है? एक लंबा बड़ा सा एक tower होता है. That is the symbol of almost any chemical engineering. And वो लंबा सा बड़ा सा tower is what is known as a distillation column most of the times. Okay. So distillation, I always feel it is the heart, most important operation of mass transfers. Okay. So before getting exactly into distillation, एक rough comparison between distillation and other mass transfer operations. Distillation क्यों इतना ज़्यादा use होता है? Why do we use distillation to such a large extent? Almost कोई भी industry में जाइए, छोटा बड़ा कुछ ना कुछ तो distillation से related होगा. लेकिन हर industry में आपको might be extraction नहीं मिलेगा, हर industry में आपको adsorption नहीं मिलेगा, हर industry में might be आपको suppose से leaching नहीं मिलेगा, humidification नहीं मिलेगा. But almost 99.9% industries will almost have always have a distillation column of smaller or larger capacity. Why? The first and foremost, it is one of the most simplest operation. Simplest not in terms of operation. इसको जो जब हम लोग distillation करते हैं, at that time the operation of a distillation tower might be complex depending upon the process. But almost किसी भी चीज के लिए आप distillation use कर सकते हैं. अगर वो कंपोनेंट्स इजीली सेपरेट हो जाएंगे, द नंबर ऑफ कॉलम, द नंबर ऑफ ट्रेज रिक्वायर्ड वुड बी लेस. इफ द डिस्टिलेशन इन द सेपरेशन ऑफ कंपोनेंट्स इज वेरी डिफिकल्ट, द नंबर ऑफ ट्रेज माइट बी मोर, और देन यू नीड टू गो फॉर स्पेशलाइज्ड डिस्टिलेशन प्रोसेस. बट ऑलमोस्ट हर एक चीज के लिए जो किसी से सॉल्व नहीं होता, डिस्टिलेशन इज ऑलवेज देयर फॉर यू. सेकेंड, इट्स रॉबस्ट.
किसी भी कोई भी प्रोसेस के अंदर आप डिस्टिलेशन डाल दीजिए, वेर एज वेन वी टॉक ऑफ एक्सट्रैक्शन, वेन वी टॉक ऑफ लीचिंग, बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन होते हैं. वी नीड टू एड सॉल्वेंट, टेम्परेचर ये रहना चाहिए, इतना रिसाइकल करना है, ये है वो है. बट डिस्टिलेशन कॉलम के अंदर फीड के प्रपोर्शंस, फीड की क्वांटिटी, फीड का कंपोजिशन आप चेंज कर दीजिए, अकॉर्डिंगली यू मेक सम चेंजेस इन द ऑपरेशन ऑफ द टावर, स्टिल द सेम टावर कैन वर्क. दैट इज व्हाई इट इज नोन एज वेरी रॉबस्ट. एकदम रफ एंड टफ है ये डिस्टिलेशन जो ऑपरेशन है वो. थर्ड, वन ऑफ द बिगेस्ट एडवांटेजेस ऑफ डिस्टिलेशन इज दैट इट डज नॉट एड एनी फॉरेन मटीरियल टू योर सिस्टम. ओके, आप लोगों में से कई सारों को पता होगा व्हाट डू यू मीन बाय डायरेक्ट एज वेल एज इनडायरेक्ट ऑपरेशन. डायरेक्ट एज वेल एज इनडायरेक्ट ऑपरेशन का मतलब कई सारे लोगों को पता होगा. इट्स ऑलवेज, इट्स ऑल्सो देयर इन योर मास ट्रांसफर ऑपरेशन चैप्टर 1. जिस सेपरेशन प्रोसेस के लिए आप एक थर्ड कंपोनेंट ऐड करते हैं, यू आर एडिंग एन इम्प्योरिटी टू योर एग्जिस्टिंग सिस्टम, अ फॉरेन पार्टिकल, दैट इज वॉट इज नोन एज इनडायरेक्ट प्रोसेस. क्यों? बिकॉज फॉर दैट नाउ आपको पहले दो कंपोनेंट सेपरेट करने थे, कंपोनेंट ए एंड कंपोनेंट बी. उसको सेपरेट करने के लिए आपने एक थर्ड कंपोनेंट ऐड कर दिया, दैट इज कंपोनेंट सी. पहले आपको दो कंपोनेंट सेपरेट करने थे, अब आपको तीन कंपोनेंट सेपरेट करने. वेयर एज फॉर डिस्टिलेशन दैट इज द बिगेस्ट एडवांटेज. आपको एक नया कंपोनेंट ऐड नहीं करना. द ओनली थिंग दैट यू नीड टू ऐड इज हीट. आपको हीट ऐड और रिमूव करना है. द इम्प्योरिटी ऑफ अ न्यू कंपोनेंट इज नॉट इन्वॉल्वड हियर. सो बेसिकली स्पीकिंग, दीज आर द थ्री मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड सिग्निफिकेंट एडवांटेजेस एज फार एज डिस्टिलेशन इज कंसर्न. बट जैसे कहते हैं सिक्के के हमेशा दो पहलू होते हैं. देयर आर ऑलवेज टू साइड्स ऑफ अ कॉइन. यू हैव एडवांटेजेस, देन यू आल्सो हैव डिसएडवांटेजेस फॉर श्योर. डिस्टिलेशन हैज द रेपुटेशन ऑफ हैविंग द लोएस्ट, वन ऑफ द लोएस्ट एफिशिएंसीज ऑफ एनी पर्टिकुलर मास ट्रांसफर ऑपरेशन. 30%, 40%, 50%, 60%, इतने लो डिस्टिलेशन की एफिशिएंसीज रहती है कॉलम्स की. दैट इज वन ऑफ द बिगेस्ट प्रॉब्लम्स एज फार एज डिस्टिलेशन कॉलम्स आर कंसर्न्ड. हम लोग कैलकुलेट करते हैं, वी कैलकुलेट एंड फाइंड आउट दैट वी रिक्वायर अराउंड 2 to 3 स्टेजेस. माइट बी सपोज नॉर्मल ऑपरेशन, आपको 3 स्टेजेस चाहिए सेपरेशन के लिए. बट द एफिशिएंसी ऑफ दीज स्टेजेस इज सपोज से जस्ट 50%. इसका मतलब थियोरेटिकली 3 स्टेज चाहिए आपको, एक स्टेज की एफिशिएंसी 50% है. इट मींस यू इन रियल प्रैक्टिकल सेंस यू रिक्वायर 6 स्टेजेस. अब समझ लीजिए, अगर आपकी सपोज एफिशिएंसी 50% से भी कम जाती है तो द कॉस्ट इट एड्स अप to your overall equipment cost, operation cost. Okay, so distillation का बहुत बड़ा एक drawback है, उसकी efficiency बहुत कम है. Okay, दूसरा, जब adsorption की बात करें, जब आप लोग extraction की बात करें, you are having wide range of options. काफी सारे adsorbents है आपके पास. Extraction कर रहे हैं आप, काफी सारे solvents है आपके पास. But जब distillation की बात करें आप, आपके पास क्या है? सबके पास adsorbents है, solvents है. Distillation के पास सिर्फ माँ है और उसके पास सिर्फ heat है. Distillation only has the option of adding and removing heat. उसके अंदर आप ऐसा दूसरा कुछ नहीं करते. Guys, remember one thing. There are two concepts. Azeotropic distillation, then reactive distillation. ऐसा कुछ concepts हैं. Right now, we are not going into that. Because उसको हम लोग specifically ये distillation के अंदर consider नहीं कर सकते. Because that involves some reaction. That involves some other parameters also. So normal simple distillation की बात कर रहा हूँ. Multi-component distillation की बात कर रहा हूँ. In that, you don't have any other options. Again, काफी पर्टिकुलर टेम्परेचर पे फॉर अ गिवन सिस्टम इफ एजियोट्रॉप इज फॉर्म, आपका डिस्टिलेशन जो है इट्स यूजलेस. और इसका ही एक सोल्यूशन, एजियोट्रॉपिक डिस्टिलेशन जो है दैट इज अ सोल्यूशन फॉर दिस. ओके, एनीवेज, लास्ट वन इज कॉस्ट ऑफ हीट एडेड टू दिस हैज टू बी कंसिडर्ड. इतना हीट आपको एड करना पड़ता है, इतना हीट रिमूव करना, दैट इज द बिगेस्ट पार्ट. यू नो, हीट आपको काफी सारा एड भी करना है एज वेल एज यू नीड टू रिमूव अ लॉट ऑफ हीट. यू हैव अ रीबॉयलर ऑल्सो, you have a condenser also. So a lot of heat has to be added as well as removed from the system, as a result of which a lot of cost is incurred in this heating requirements. Operations ke liye aapko bahut zyada energy ki zarurat padti. Okay, so these are some of the disadvantages. Humne ye pehle kyun dekh liya? Because we should have a rough idea of what we are going to look into. Hum log jo dekhne ja rahe hain uske bare mein thoda ek rough idea aapko pehle se hona chahiye. Now coming specifically into distillation. अब हम लोग देखते हैं what do we exactly mean by distillation. Okay, distillation की definition मैंने यहाँ पे लिखी है. It is an equilibrium stage operation. In each stage, a vapor phase is contacted with the liquid phase, and mass moves from liquid to vapor and from vapor to liquid. The less volatile, that is heavy or high boiling component concentrate in the liquid phase.
the more volatile or the light or the low boiling component concentrate in the vapor phase. By using multiple stages in series with recycle, separation up to required purity can be achieved. I understand आप लोगों से काफी लोगों को समझ में नहीं आया. In fact मुझे भी ये सारी चीजों में बहुत ज्यादा समझ में नहीं आया. And we actually don't need to muck up these things. That's what I always tell students. आप लोग definitions को रटना बंद कीजिए. Try to understand. थोड़ा grammar गलत होगा, थोड़ी spelling गलत होगी, ठीक है. लेकिन आप उसको अपने खुद के words में लिखिए. I will try to explain distillation to you in the most simple manner. Okay, मेरे पास एक मिक्सचर है component A and component B. Okay, I am having a mixture of component A and component B. Component A ka boiling point hai might be suppose say 40 degree Celsius and component B ka boiling point hai might be 60 degree Celsius. Suppose, toh component A jo hai, it is low boiling component. Component B jo hai, heavy, high boiling component hai, that is 60 degree Celsius. Aur ye jo mixture hai, uske andar initially dono ka percentage hai 50-50%. ठीक है. नाउ मैंने ये मिक्सचर को हीट करना स्टार्ट किया. आई एम हैविंग अ मिक्सचर ऑफ 50-50% ऑफ कंपोनेंट ए और कंपोनेंट बी, और इसके अंदर जो ए है उसका बॉइलिंग पॉइंट है 40, सॉरी ए का है बॉइलिंग पॉइंट 40 एंड बी का बॉइलिंग पॉइंट है से 60. ओके, अब मैंने इस मिक्सचर को हीट करना स्टार्ट किया. ग्रेजुअली द टेम्परेचर इंक्रीजेस फ्रॉम 20, 25, 30, 35, 40. एज सून एज इट रीचेस 40, what happens is jaise hi temperature 40 pahunchega, component A starts to boil. So component A hai boil hona start ho jayega. And now main heating continue rakh raha, but still the temperature of the system, the temperature of the mixture will not increase, because the heat that I'm providing is getting converted. Initially sensible heat tha, but now it is being converted into the latent heat of vaporization of component A. जो कंपोनेंट ए है उसको लिक्विड से वेपर में कन्वर्ट करने के लिए जो लेटेंट हीट चाहिए उसके अंदर यूटिलाइज हो जाता है सारा जो हीट मैं दे रहा हूँ वो. एज अ रिजल्ट ऑफ इस द टेम्परेचर विल रिमेन समवेयर अराउंड 40 के आसपास कहीं रहेगा. ग्रेजुअली कंपोनेंट ए जो है मैक्सिमम धीरे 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 इवोपरेट हो रहा है. नाउ व्हाट हैपेंस इज ये 40 डिग्री सेल्सियस के अंदर इट विल नॉट हैपन दैट ऑलवेज कंपोनेंट ए विल ओनली डिस्टिल टू द मैक्सिमम पॉसिबल एक्सटेंट. थोड़ा कंपोनेंट बी भी जाएगा. इट इज ऑलवेज देयर, इट हैपेंस. कंपोनेंट बी भी थोड़ा कुछ इवोपरेट होगा होगा और होगा, दैट इज फॉर श्योर. सो व्हाट हैपेंस इज थोड़ी देर के बाद धीरे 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 जैसे कंपोनेंट ए मैक्सिमम इवोपरेट हो रहा है एंड कंपोनेंट बी भी सपोज से थोड़ा इवोपरेट हो गया. आफ्टर सम टाइम जनरली इफ इट्स अ क्लास आई आस्क सम ऑफ द क्वेश्चंस टू द स्टूडेंट्स, बट बिकॉज वी आर हैविंग अ वेरी शॉर्ट टाइम आई एम नॉट आस्किंग क्वेश्चंस टू यू गाइस. बट कुछ चीजें याद रखिएगा एंड इफ यू आर हैविंग एनी डाउट प्लीज नोट इट डाउन एंड एट द एंड यू कैन आस्क मी. आफ्टर द कंपोनेंट ए एंटायरली वेपराइजेस, सॉरी वेपराइजेस, पूरा कंपोनेंट ए जो है वेपराइज हो जाएगा, उसके बाद द टेम्परेचर ऑफ द मिक्सचर विल स्टार्ट टू राइज. ठीक है, टेम्परेचर कंपोनेंट जो मिक्सचर का है उसका धीरे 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 बढ़ने लगेगा एंड द टेम्परेचर विल इंक्रीज अप टू टेम्परेचर ऑफ 60. और जैसे 60 पे पहुंचेगा अगेन इट विल बिकम कांस्टेंट. क्यों? बिकॉज कंपोनेंट बी इज नाउ वेपराइजिंग. कंपोनेंट बी जो है अब वेपराइज हो रहा है. एज अ रिजल्ट ऑफ विच द हीट गिवन इज अगेन यूटिलाइज्ड इन द फॉर्म ऑफ लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन ऑफ कंपोनेंट बी. अज्यूम मैं जैसे ये 60 डिग्री पहुंचता है उसके पहले 58 डिग्री सेल्सियस पे आई स्टॉप द हीटिंग. ठीक है, आई स्टॉप द हीटिंग. नाउ आई हैव टू कंपोनेंट्स विथ मी. दो सिस्टम है मेरे पास. एक जो लिक्विड इनिशियल मिक्सचर के अंदर बच गया हो विच कंटेन्स मैक्सिमम बी लेकिन उसके अंदर थोड़ा कुछ ए भी है. जैसे 40 डिग्री सेल्सियस पे कुछ कंपोनेंट बी भी इवोपरेट हो गया, उसी तरह से थोड़े कुछ कंपोनेंट ए भी बी के अंदर कहीं छुपके बैठे हैं. दे डिड नॉट इवोपरेट, दे डिड नॉट वेपराइज. एंड द सेकेंड सिस्टम दैट आई एम हैविंग इज द वेपर विच आई प्रोड्यूस्ड बाई वेपराइजिंग दिस पर्टिकुलर मिक्सचर. इसको हीट देके वेपराइज होके जो वेपर्स मुझे मिले वो वेपर मेरे पास है. नाउ इमेजिन कि मैं वो जो वेपर्स हैं उसको कंडेंस करता हूं. आई एम कंडेंसिंग दोस वेपर्स एंड दे आर कन्वर्टेड इनटू लिक्विड्स. नाउ व्हाट डू आई हैव, मेरे पास दो चीजें हैं. एक इनिशियली जो मेरे पास मिक्सचर था वो मिक्सचर जिसके अंदर से मैंने हीट करके मैक्सिमम कंपोनेंट ए निकाल दिया, और दूसरा जो मिक्सचर है वो है
जो वेपराइज हो गया था उसको मैंने कंडेंस करके अगेन आई गॉट इट बैक इनटू द लिक्विड फॉर्म. ओके, नाउ जस्ट ट्राई टू कंपेयर दिस विद द टू विद द मिक्सचर विच वी हैड इन द बिगिनिंग. शुरुआत में मेरे पास 50-50% वाला एक सिस्टम था जिसके अंदर एक कंपोनेंट था ए बॉइलिंग पॉइंट 40, कंपोनेंट बी बॉइलिंग पॉइंट 60. नाउ आई एम हैविंग टू डिफरेंट मिक्सचर्स. ओके, जिसके अंदर अब फर्स्ट जो मिक्सचर है उसके अंदर से सपोज से टोटल जो मिक्सचर है उसके अंदर से 90% इट इज कंपोनेंट बी. क्यों? क्योंकि वो इवोपरेट नहीं हुआ था, द टेम्परेचर वाज अराउंड 50-55, तो कंपोनेंट बी ज्यादा इवोपरेट नहीं हुआ, वो थोड़ा कुछ शुरुआत में हो गया, दैट इज इट. अदरवाइज रेस्ट ऑल बी इज देयर अवेलेबल इन माय सिस्टम. और थोड़ा कुछ ए जो इवोपरेट नहीं हुआ था दैट इज ऑल्सो देयर. सो नाउ माई मिक्सचर ए विच इज लेफ्ट आउट आफ्टर द डिस्टिलेशन उसके अंदर मेरे पास है माइट बी 90-95% बी और माइट बी 5% ए. दूसरा जो सिस्टम है मेरे पास उसके अंदर व्हाट डज दैट कंटेन? इट कंटेन्स ऑल द वेपर्स कंडेंस्ड. जितने वेपर्स मेरे पास आए थे दैट वॉज प्रिडोमिनेंटली कंपोनेंट ए. कंपोनेंट ए का जो वेपराइजेशन हुआ था उसको मैंने कंडेंस कर लिया एंड दैट इज कंपोनेंट ए. सो दिस पर्टिकुलर वेपर व्हेन कंडेंस्ड इट विल कंटेन अराउंड माइट बी अगेन जस्ट टू पुट आउट अ फिगर 90-95% ऑफ ए और थोड़ा कुछ जो है बी भी आ गया था इसके अंदर. अगर आपने नोट किया हो व्हाट वी हैव डन इन दिस, हमारे पास इनिशियल एक मिक्सचर था 50-50% वाला. मैंने एक कंपोनेंट को इवोपरेट कर वेपराइज करके आई सेपरेटेड दैट कंपोनेंट. मेरे पास एक आ गया लो बॉइलिंग कंपोनेंट, दूसरा आ गया हैवी बॉइलिंग कंपोनेंट. इनिशियली 50-50 मिक्सचर में से आई सेपरेटेड दैट मिक्सचर इनटू 90-10. जो इनिशियल बच गया उसके अंदर माइट बी 90% बी है और 10% ए है, और जो इवोपरेट होके कंडेंस हुआ उसके अंदर माइट बी 90-95% ए है और बाकी का जो है कंपोनेंट बी है. If you can identify, हमने actually एक स्टेज के अंदर डिस्टिलेशन कर दिया जहां पे मुझे दो डिफरेंट कंपोनेंट्स मिल गए. What do we mean by multi-stage? ये एक सिंगल स्टेज था, एक ही स्टेज था यहाँ पे. Now, if I take this particular mixture, जो मेरे पास यहाँ पे बच गया था मिक्सचर, उस मिक्सचर को लेता हूं मैं, फिर से if I try to heat it, again, इस बार थोड़ा और कंपोनेंट ए जो है मुझे मिलेगा बाहर और कंपोनेंट बी का कॉन्सेंट्रेशन और बढ़ जाएगा. उसी तरह से जो मेरा कंपोनेंट ए का वेपर्स था उसको अगर मैं फिर से हीट करता हूं माइट बी अराउंड 40 डिग्री सेल्सियस, तो फिर से मैक्सिमम ए वेपराइज होगा और थोड़ा कुछ बी और रह जाएगा. सो अगेन कंपोनेंट ए और कंपोनेंट बी ज्यादा प्योरीफाई हो गया, माइट बी 98% ए हो गया जस्ट 1-2% बी, और दूसरे साइड पे 98% बी हो गया 1-2% ए. जब ये जो प्रोसेस मैं बता रहा हूं इसको ही आप एक कॉलम के फॉर्म में अरेंज कर देते हैं, दैट इज व्हाट इज नोन एज योर डिस्टिलेशन टावर, डिस्टिलेशन कॉलम. हर एक स्टेज में यही होता है, यू प्रोवाइड हीट ग्रेजुअली, जो लो बॉइलिंग कंपोनेंट्स हैं जो इजीली बॉइल हो जाते हैं दे स्टार्ट मूविंग अप, धीरे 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 ऊपर जाते जाते हैं. जो हैवी बॉइलिंग कंपोनेंट्स हैं जो जल्दी बॉइल नहीं होते दे स्टार्ट ग्रेजुअली मूविंग डाउन, और जैसे जैसे वो नीचे जाते हैं उनकी प्योरिटी बढ़ती जाती है. जो लाइटर कंपोनेंट्स होंगे वो वेपराइज होते जाएंगे, और जो लाइटर कंपोनेंट्स ऊपर गए हैं वो जैसे थोड़े धीरे धीरे ऊपर जाएंगे, इट विल ग्रेजुअली उसके अंदर जो हेवियर कंपोनेंट्स थोड़े कुछ रह गए होंगे दे विल कंडेंस एंड दे विल ग्रेजुअली कीप ऑन मूविंग डाउन. दिस इज द कंसेप्ट ऑफ डिस्टिलेशन. आप जो डिस्टिलेशन कॉलम के अंदर देख रहे हैं दिस इज वॉट एक्चुअली हैपेंस देयर. ओके, आप लोग इस एग्जाम्पल को याद रखेंगे, यू विल नेवर हैव एनी कंफ्यूजन व्हाट डिस्टिलेशन इज एग्जैक्टली ऑल अबाउट. अब मैंने जो ये डेफिनेशन पढ़ी थी उस डेफिनेशन को एक और बार देखते हैं, बिकॉज नाउ दिस डेफिनेशन शुड बी वेरी क्लियर टू यू. ओके, इक्विलिब्रियम स्टेज ऑपरेशन, मैंने बताया आपको दो चीजों को आप जब इक्विलिब्रियम में लेके आते हैं, इन दिस पर्टिकुलर थिंग जो मैंने स्टेज की बात बताया, डिस्टिलेशन कॉलम में रख दीजिए, जो लिक्विड है हेवी कंपोनेंट्स वो नीचे जाएंगे, जो वेपर है लाइट कंपोनेंट्स वो ऊपर जाएंगे. In each stage, a vapor phase is contacted with a liquid phase. जो हमने एग्जाम्पल लिया उसके अंदर भी लिक्विड और वेपर दोनों कॉन्टैक्ट में थे, डिस्टिलेशन कॉलम के अंदर भी ये दोनों कॉन्टैक्ट में रहते हैं, एंड मास मूव्स फ्रॉम लिक्विड टू वेपर एंड वाइस वर्सा. हमने जो एग्जाम्पल देखा उसके अंदर लिक्विड से वेपर में गया. ओके, सिमिलरली इन दैट सेम मैनर
Here we discussed about heating or liquid से vapor में, लेकिन vapor के अंदर से भी थोड़े कुछ components they always move into the liquid, so vice versa is also there. Distillation column के अंदर वो समझना और आसान है. The less volatile, volatile का मतलब हम लोग last में देखेंगे, the less volatile heavy और high boiling components का boiling point बहुत ज्यादा है. वो components हमेशा they concentrate, वो इकट्ठा कहाँ होते हैं? In the liquid phase. हमारे केस में component भी जिसका boiling point था 60, वो liquid में रह गया था. And the more volatile or the low boiling component, component A जिसका boiling point था 40, वो vaporize हो गया था. It had concentrated in the vapor phase. By using multiple stages, यही चीज को फिर से करके, that is what is meant by multiple stages in series with recycle. Separation up to required purity can be obtained. मैंने एक बार किया, मुझे might be 90-10 की purity ratio मिली. दूसरी बार किया मैंने, might be it is 95-5. Again, I go for the third stage, it's 98-2. जितना चाहूं मैं distillation से purity attain कर सकता हूं. Okay, but it always depends. एक नया स्टेज ऐड करके आपको जितनी प्योरिटी मिलती है उसके लिए आपको कितना कॉस्ट इनकर करना पड़ता है वो आपको सोचना पड़ेगा. दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, सो दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड डिस्टिलेशन, और आई वुड से रादर डिस्टिलेशन के अलावा कोई भी मास ट्रांसफर ऑपरेशन को समझना हो, दीज फोर आर द बेसिक पिलर्स ऑफ मास ट्रांसफर ऑपरेशन. वेपर प्रेशर, बॉइलिंग पॉइंट, एंड अलॉन्ग विद दैट आई हैव टेकन एन इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ इवापोरेशन वर्सेस बॉइलिंग. And the next one is volatility. अब ये जो तीन concepts है, vapor pressure, boiling point, volatility, ये तीनों समझ जाए, almost 70-80% of your mass transfer concepts would be very clear. I assure you that. आपके concepts 90% जितने भी unit operations है उसके अंदर बहुत ही clear हो जाएंगे. So now looking on into what do you mean by vapor pressure? Guys, आप लोगों को vapor pressure most of you guys know, but many of you confuse this with पार्शियल प्रेशर. ओके, सो वेपर प्रेशर क्या होता है उस चीज में कभी कोई कंफ्यूजन मत रखिए. वेपर इज प्रोड्यूस्ड बाय लिक्विड, तो इतना याद रखिए द लिक्विड इन इक्विलिब्रियम विद द वेपर. गिवन टेम्परेचर पे आपके पास एक लिक्विड है तो वो लिक्विड हमेशा खुद के वेपर थोड़े प्रोड्यूस करेगा. आपके पास सपोज से पानी है तो पानी वाटर वेपर प्रोड्यूस करेगा. इट हैज, इफ यू हैव पेट्रोल, पेट्रोल वेपराइज एंड फॉर्म सम वेपर्स ऑफ पेट्रोल. ऑलवेज कोई भी लिक्विड ले लीजिए, गिवन टेम्परेचर पे थोड़ा कुछ वेपर प्रोड्यूस करेगा. और ये जो वेपर है, द प्रेशर दैट इज एक्सर्टेड बाय दिस वेपर, नाउ व्हेन आई एम टेलिंग अबाउट द प्रेशर, इट मींस द प्रेशर हैज टू बी एक्सर्टेड बाय द वेपर विच इज इन इक्विलिब्रियम. ऐसा नहीं कि शुरुआत में थोड़े वेपर आ गए तो उसका जो प्रेशर है वो, नो, द वेपर्स हैज टू बी इन इक्विलिब्रियम विद योर लिक्विड. सो द इक्विलिब्रियम प्रेशर एक्सर्टेड बाय मॉलिक्यूल्स लीविंग एंड एंटरिंग द लिक्विड सर्फेस, और to keep it very simple, the pressure exerted by the vapors of a liquid in equilibrium with the liquid is known as vapor pressure. Itna yaad rakhiyega, the pressure exerted by the vapors of a liquid in equilibrium with the liquid, hamesha at given temperature bolna zaruri hai, because as temperature will change, vapor pressure will change. Simple logic. 40 डिग्री सेल्सियस पे पानी जितना वेपर प्रोड्यूस करेगा, 80 डिग्री सेल्सियस पे उससे काफी ज्यादा प्रोड्यूस करेगा, 100 डिग्री सेल्सियस पे उससे भी ज्यादा प्रोड्यूस करेगा. सो 40 डिग्री पे जितना वेपर है उसका प्रेशर अलग होगा, 80 डिग्री सेल्सियस में जितना वेपर है उसका प्रेशर अलग होगा, एंड एट 100 डिग्री सेल्सियस द प्रेशर एक्सर्टेड बाय द वेपर वुड अगेन बी डिफरेंट. सो वेपर प्रेशर इज ऑलवेज डिपेंडेंट ऑन टेम्परेचर. विद फिक्स क्वांटिटी फॉर ऑल पर्टिकुलर डिफरेंट गैसेस यू हैव वेपर प्रेशर एट अ फिक्स टेम्परेचर. Okay, so energy, temperature always increases the vapor pressure. That is for sure. Boiling, हम लोग next slide में देखेंगे. But vapor pressure को boiling point के terms में understand करना बहुत जरूरी है. हम लोग सब boiling को, what we always say is that, what is boiling point? Boiling point is the temperature at which the liquid gets converted into vapor. हम लोग सब यही कहते हैं. Guys, understand, that is a layman's definition. एक नॉर्मल इंसान से भी पूछ लो, सपोज एक 9th-10th का बच्चा हो उससे भी पूछ लो, दे विल से दैट बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, भाई जब कोई भी लिक्विड वेपर में कन्वर्ट हो जाए तो वो टेम्परेचर को हम लोग बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं. बट एज अ केमिकल इंजीनियर, यू ऑल आर रेडी टू गो इन टू द फील्ड एंड बी कॉल्ड प्रोफेशनल केमिकल इंजीनियर्स, आप लोगों को पता होना चाहिए बॉइलिंग पॉइंट का मतलब टेक्निकली क्या होता है इन टर्म्स ऑफ वेपर प्रेशर. दिस इज अनदर टेक अवे फॉर टूडेज लेक्चर. आज के लेक्चर के अंदर से एक ये चीज आप थोड़ा
ध्यान से समझिएगा, प्लीज अंडरस्टैंड दिस. वी आर हैविंग अ सरफेस. सपोज इफ आई शो यू दिस सरफेस, ये एक सरफेस है, लिक्विड का सरफेस है. ओके, नाउ ऊपर से एक प्रेशर कोई भी चीज पे हमेशा रहता है, दैट इज ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ, दैट इज एटमॉस्फेरिक प्रेशर. ऊपर से एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर रहता है. अलॉन्ग विद दैट वी सॉ समथिंग, दैट इज एक वेपर जो भी प्रोड्यूस करेगा, कोई भी लिक्विड एक वेपर प्रोड्यूस करेगा, दैट प्रेशर इज ऑल्सो एक्सर्टेड एंड विच इज नोन एज वेपर प्रेशर. सो ऑलवेज देर इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ टू प्रेशर्स, एक ऊपर से लग रहा है वेपर प्रेशर, एक नीचे से लग रहा है, ऊपर से लग रहा है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, और एक नीचे से जो लग रहा है दैट इज व्हाट इज नोन एज वेपर प्रेशर. दीज टू प्रेशर्स, इनका जो रिलेशन है दैट डिटरमाइंस व्हाट इज बॉइलिंग. बॉइलिंग क्या होता है, इनके रिलेशन के ऊपर से पता चलेगा. जनरली अगर आपके ऊपर सपोज से कोई वजन दिया जाए तो यू विल नॉट बी एबल टू राइज, आपको उठने में तकलीफ होगी. उसी तरह से वाटर के सरफेस पे, लिक्विड के सरफेस पे जब एटमॉस्फेरिक प्रेशर रहता है तो लिक्विड वेपर फॉर्म में, वेपर फेज में नहीं आ पाता है. सो जनरली एटमॉस्फेरिक प्रेशर इज मोर देन द वेपर प्रेशर. नीचे से जो वेपर है उसका जो प्रेशर है उससे ज्यादा ही होगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर. बट अब आप क्या कर रहे हैं, इन द प्रीवियस स्लाइड वी सॉ दैट एनर्जी और टेम्परेचर इंक्रीजेस द वेपर प्रेशर. आप ये लिक्विड को हीट कर रहे हैं, यू आर हीटिंग दिस पर्टिकुलर लिक्विड. व्हेन यू हीट दिस पर्टिकुलर लिक्विड इट गेन्स मोर एंड मोर एनर्जी. ये जो लिक्विड है इसके अंदर इट विल गेन मोर एंड मोर एनर्जी एंड इट विल स्टार्ट प्रोड्यूसिंग मोर एंड मोर वेपर्स. जैसे ज्यादा वेपर्स प्रोड्यूस होंगे ग्रेजुअली द वेपर प्रेशर विल ऑल्सो इंक्रीज. सो नाउ ऊपर का जो प्रेशर है और नीचे का जो प्रेशर, इफ यू ट्राई टू कंपेयर, शुरुआत में कितना था, ऊपर का बहुत ज्यादा था नीचे कम था, लेकिन धीरे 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 वी आर ट्राइंग टू इंक्रीज द टेम्परेचर और धीरे धीरे नीचे का जो प्रेशर है वो भी बढ़ते जा रहा है. एट वन पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम द वेपर प्रेशर, जो लिक्विड का वेपर प्रेशर है वो और आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है, बोथ ऑफ देम बिकम इक्वल. जब आपका वेपर प्रेशर और आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर दोनों इक्वल हो जाता है, that temperature is known as the boiling point. उस temperature पे आपका जो liquid है, it will get converted into vapor and this temperature is known as the boiling point. This phenomenon is known as boiling. Otherwise, यार मैं सिंपल एक सवाल पूछता हूँ आप लोगों से, the temperature at which water gets converted into vapor is known as boiling point. तो evaporation में क्या होता है? अगर suppose से अभी ये season के अंदर आपके फर्श में थोड़ा पानी गिर जाए, after some time it will evaporate or not, to wahan pe bhi liquid vapor ke andar convert ho gaya. Why don't you call that boiling? Why don't you call that vaporization? Aap usko evaporation kyun kehte hain? Because at that time this condition is not met, ye condition nahi milti hai wahan pe. So next time aapko kabhi bhi koi bhi puche interviews as well as in many competitive exams, they ask this point, at boiling point vapor pressure is, uske baad denge equal to atmospheric pressure, less than atmospheric pressure, more than atmospheric pressure, none of the above. ऐसा कुछ भी चौथा ऑप्शन दे देंगे. So you should always remember, boiling point जब भी आएगा आपका, your vapor pressure and your atmospheric pressure, both of them will become equal. याद रखिएगा. Okay? To answer the question about what is the difference between boiling and evaporation, we'll be coming into that into the next slide. Okay? ये last point जो लिखा हुआ है, boiling point of mixture. We actually have taken this in the example of distillation. Distillation के example में हमने ये देखा. हमेशा याद रखिए, when you are giving heat, कभी भी आप किसी चीज को heat देते हैं, so that heat can be utilized in two ways. आप किसी को heat दे रहे हैं, कोई mixture को, it can be utilized in two ways. एक, उसका temperature बढ़ाने में. हमेशा याद रखिएगा, because if you are having any doubt, ये sensible heat क्या होता है, latent heat क्या होता है, उसको समझने के लिए और कभी ना भूलने के लिए, I'm just trying to give you a simple tip. आप हीट दे रहे हैं एंड इफ द टेम्परेचर ऑफ द सिस्टम इज इंक्रीजिंग, सिंपल सी बात है, अगर मैं हीट दे रहा हूँ टेम्परेचर बढ़ रहा है, इट मेक्स सेंस. ठीक है, हीट दे रहा हूँ कहाँ जा रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, इट मेक्स सेंस. सो इट इज नोन एज सेंसिबल हीट. याद रखने के लिए सबसे अच्छा तरीका, मैं किसी चीज को हीट करूँ, गर्म करूँ, तो उसका टेम्परेचर बढ़ना चाहिए, वो कॉमन सेंस है. ओके, अगर ऐसा हो रहा है, इट मीन्स दैट हीट इज नोन एज सेंसिबल हीट. क्यों? द हीट प्रोवाइडेड इज यूज टू इंक्रीज द टेम्परेचर ऑफ द सिस्टम. दूसरा एक यूटिलाइजेशन होता है हीट का,
for converting into one. But for the change of phase, liquid से vapor form में convert होने के लिए use होगा ये. So here आप heat दे रहे, but the temperature is not increasing. ये common sense में समझ नहीं आ रहा. So it's not sensible. It is latent heat. It is latent heat of vaporization. हमेशा याद रखिएगा. Okay? Why I say this? अभी ये बताने का reason क्या है? जब भी आपके पास एक mixture है जिसके अंदर दो अलग-अलग components हैं and they boil at different temperatures. शुरुआत में जब किसी भी कंपोनेंट का बॉइलिंग पॉइंट नहीं आया होगा, इट विल बी सेंसिबल हीट. ओवरऑल टेम्परेचर जो है तो आपके सिस्टम का बढ़ेगा. बट व्हेन द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ फर्स्ट कंपोनेंट, लो बॉइलिंग कंपोनेंट जो उसका बॉइलिंग पॉइंट आ जाएगा, नाउ व्हाटएवर हीट यू आर गिविंग, दैट हीट वुड प्राइमरीली बी यूज्ड फॉर कन्वर्टिंग द लिक्विड इनटू वेपर फॉर्म. सो जब तक कंपोनेंट ए आपका पूरा बॉइल नहीं होगा, टेम्परेचर विल हैंग ऑन एट 40. टेम्परेचर आपका 40 पे रहेगा. क्यों? क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट ए कंपोनेंट का 40 है. सो व्हेनेवर यू आर हैविंग अ मिक्सचर, तो पहले एक कंपोनेंट बॉइल होगा, उस टाइम तक टेम्परेचर विल बी फिक्स्ड टिल दैट एंटायर कंपोनेंट इज इवोपरेटेड, सॉरी वेपराइज्ड. उसके बाद एक कंपोनेंट पूरा वेपराइज हो गया, फिर धीरे धीरे आप सेम रेट पे हीटिंग रखेंगे तो फिर से टेम्परेचर इंक्रीज होगा. फिर जब सेकेंड कंपोनेंट का बॉइलिंग पॉइंट आएगा, अगेन द टेम्परेचर विल हैंग ऑन देयर टिल कंपोनेंट बी इज टोटली इवोपरेटेड. कंपोनेंट बी भी टोटली इवोपरेट हो जाए तब तक फिर से आपका जो टेम्परेचर है दैट इज फिक्स्ड. ओके, सो बॉइलिंग पॉइंट ऑफ मिक्सचर्स के अंदर हमेशा याद रखिएगा, दिस वन ऑफ द थिंग्स अगेन वेयर लॉट ऑफ स्टूडेंट्स मेक मिस्टेक. ओके गाइस, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है. दिस पर्टिकुलर टेबल आई हैव पुट अप सो दैट योर प्रैक्टिकल अंडरस्टैंडिंग ऑफ इवोपरेशन एज वेल एज बॉइलिंग बिकम्स क्लियर. आप लोग आपके आसपास में जो देखते हैं, व्हाट इज इवोपरेशन, व्हाट इज बॉइलिंग, आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए. द बॉइलिंग दैट वी जस्ट सॉ, बॉइलिंग के अंदर व्हाट हैपेंस, वेपर प्रेशर और एटमॉस्फेरिक प्रेशर इक्वल हो जाएगा. और जो फर्स्ट कंडीशन हमने बात की थी, आपका वेपर प्रेशर जब कम होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे, एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम होता है, एट दैट टाइम द फिनोमेना दैट हैपेंस इज नोन एज इवोपरेशन. नॉर्मल अभी आप सिचुएशन में कहीं पे भी थोड़ा पानी ले लीजिए, उसके ऊपर जितना एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो उसके ऊपर वो जितना वेपर प्रेशर लगा रहा है उससे कम है. तो अभी जो थोड़ा कुछ वाटर का मॉलिक्यूल लिक्विड फॉर्म में से वेपर फॉर्म में आ जाएगा, दैट इज व्हाट इज नोन एज इवोपरेशन. ओके, सेकंड डिफरेंस, इवोपरेशन हर टेम्परेचर पे होता है. अभी भी आपने रूम में कहीं पे थोड़ा पानी डाल दीजिए, हो जाएगा. कहीं पे पानी गिर गया, पानी थोड़ा पड़ा हुआ है, बर्तन धो के रखे हुए, at all these places, at all temperatures, evaporation happens. Whereas boiling happens only at specific temperature and pressure. One atmospheric pressure pe water ka boiling point hai 100 degree Celsius. Pressure change karenge, the boiling point change hoga. But boiling happens at a specific temperature. Evaporation hamesha surface se hota hai. But boiling happens throughout the liquid. Pani ko ubala ho to aapko dikhega. It's a vigorous mixing. Throughout जो है temperature उसका बहुत ज़्यादा रहता है. There is vigorous movement. The evaporation happens only on the surface. Evaporation is a slow process. और boiling fast है. जितना fast में heating करेंगे उतना fast boiling होगा. Okay? Now ये एक बहुत important point है. Latent heat is collected. Evaporation के अंदर और boiling के अंदर, as I already said, phase change के लिए जो heat चाहिए, that is what is known as latent heat. Latent heat evaporation के अंदर आएगा कहाँ से? बॉइलिंग के अंदर क्लियर है, मैं तो हीट दे रहा हूँ सिस्टम को, वी आर प्रोवाइडिंग द हीट. बट फॉर इवोपरेशन, पानी सपोज जमीन में थोड़ा पड़ा हुआ है, तो हाउ डज दैट वाटर गेट दैट हीट एनर्जी टू गेट इवोपरेटेड? दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. वो वाटर खुद के अंदर जो हीट है, खुद के अंदर जो एनर्जी है, वही एनर्जी को लेके इवोपरेट होगा. एंड गाइस, दिस इज द रीजन व्हाई जहां पे भी ऐसा इवोपरेशन होता है, the temperature of the system reduces. Earthen pots, हम लोग जो गर्मियों के सीजन में हमारे घर पे अर्थन पॉट्स रखते हैं, उसके अंदर आप लोगों ने सोचा होगा बाहर इतनी गर्मी, फिर भी अंदर का पानी इतना ठंडा कैसे? इनफैक्ट जितनी ज्यादा गर्मी बाहर होती है उतना ठंडा पानी मिलता है आपको. वॉट इज द रीजन फॉर दैट? जो आपका अर्थन पॉट है उसके अंदर माइक्रो कैप्सूल्स जैसे रहते हैं, उसके अंदर से पानी धीरे धीरे सीप होके बाहर आता है.
अब ये पानी को इवोपरेट होना है, लेकिन इवोपरेट होने के लिए उसको हीट कहां से मिलता है? इट टेक्स हीट फ्रॉम द वॉटर इन साइड, अंदर के पानी से ये हीट निकालता है, एज अ रिजल्ट ऑफ विच अंदर का पानी धीरे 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 ठंडे होते जाता है. दिस इज द ब्यूटी ऑफ मास ट्रांसफर ऑपरेशन, दिस इज द ब्यूटी ऑफ यू कैन से केमिकल इंजीनियरिंग. अब जितना समझे कम है, जितना समझे कम है. जब भी आपको गर्मियों में पसीना होता है, एंड व्हेन अ कूल ब्रीज ब्लोस, पसीना आता है, अगर जब हवा चलती है, आप लोगों को ठंडी क्यों लगती है? व्हाई डू यू फील कूल? बिकॉज जो स्वेट होता है दैट इवोपरेट्स, और इवोपरेट होने के लिए वो हीट कहाँ से लेता है? इट टेक्स हीट फ्रॉम योर बॉडी, आपके बॉडी से हीट रिमूव करता है. सो दैट इज द रीजन व्हाई यू फील कूल. सो जो स्वेट होता है वो आपके बॉडी को ठंडा रखने का एक सेल्फ मैकेनिज्म है. Had you ever thought कि आपके बॉडी के अंदर भी केमिकल इंजीनियरिंग हो सकता है? This is the beauty of this subject. जितना समझेंगे आप, जितना अपने आसपास देखेंगे, you will almost everywhere find applications of chemical engineering. Okay? So उसकी वजह से जब भी evaporation होगा, तो overall जो liquid है, उसका temperature धीरे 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 कम होते जाएगा. क्यों? क्योंकि उसके अंदर से heat remove होती जा रही है. Whereas for boiling, the temperature remains constant, क्योंकि मैं तो continuous बाहर से heat दे रहा हूँ. अगेन इवोपरेशन डिपेंड किस पे करता है? जितना सरफेस एरिया ज्यादा उतना इवोपरेशन ज्यादा. सीधी सी बात है, मोर द सरफेस एरिया, वहां पे एयर का कॉन्टेक्ट ज्यादा होगा, एक्सपोजर ज्यादा मिलेगा, सो एज अ रिजल्ट ऑफ इवोपरेशन ज्यादा होगा. लेकिन बॉइलिंग इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ सरफेस एरिया, आप जितना हीट देंगे उतना बॉइल होगा, एज सिंपल एज दैट. ओके गाइस, ये जो आज आप लोगों ने देखा इवोपरेशन वर्सेस बॉइलिंग, ये खास याद रखिएगा, बिकॉज दिस इज समथिंग वेरी मच प्रैक्टिकल एंड वेरी इंपॉर्टेंट. आप लोग का प्रैक्टिकल अंडरस्टैंडिंग कितना है, कोई भी इंटरव्यूज में, कोई भी एग्जाम्स में, कोई भी एक फैकल्टी, कोई भी एक इंटरव्यूअर ये टॉपिक्स के ऊपर से इजीली आइडेंटिफाई कर लेगा. द लास्ट फॉर द डे, बच्चे थके होंगे अंडरस्टैंड, द लास्ट फॉर द डे इज वोलेटिलिटी. ये भी हमको पता है, वॉट डू यू मीन बाई वोलेटिलिटी? वी ऑल्सो नो दिस वेरी वेल. ओके, वोलेटिलिटी मीन्स, सबसे पहले अगर आप लोगों को याद रखना है, एज अ स्टूडेंट आई विल टेल यू, जब भी आपके दिमाग में वोलेटिलिटी वर्ड है, ऑलवेज रिमेंबर द वर्ड पेट्रोल. पेट्रोल हमेशा याद कीजिए. क्यों? क्योंकि पेट्रोल आपको पता है, पेट्रोल को आप जैसे थोड़ी देर भी, सपोज से इफ यू आर कीपिंग योर फ्यूल टैंक ओपन फॉर सम टाइम, इट विल स्टार्ट टू वेपराइज ऑटोमेटिकली, यू ऑपरेट ऑटोमेटिकली, एंड यू विल गेट स्टार्ट गेटिंग दैट स्मेल. मोस्ट ऑफ द पीपल लाइक द स्मेल ऑफ पेट्रोल. इजिली यू ऑपरेट हो जाएगा, तुरंत स्पॉन्टेनियसली खुद ही अपने आप से यू ऑपरेट होने लगता है. That is what is known as volatility. So, जो components highly volatile होते हैं, they are having a different characteristics as compared to the components which are having relatively less volatility. Liquids with high volatility, अगर एक liquid खुद ही ज्यादा volatile हो जाता है, खुद ही ज्यादा vapors form करता है, तो उसका vapor pressure जो होगा high होगा. मतलब वो चीज खुद ही इतना vaporize हो रहा है, उसका vapor इतना produce हो गया, that it is going to have relatively high vapor pressure. And अगर उसकी volatility already ज्यादा है, उसकी liquid से water में, vapor में convert होने की tendency अगर already ज्यादा है, it means उसको उसका boiling point relatively कम होगा. क्यों? क्योंकि काफी सारा vaporize तो already हो ही रहा है, थोड़ा और heat दे देंगे तो the vapor pressure will become equal to the atmospheric pressure. So I can say that components which are having high volatility, volatility की ज्यादा है, उसका boiling point कम होगा. Simple. ओके, सो वोलेटिलिटी ज्यादा, उस कंपोनेंट का बॉइलिंग पॉइंट कम होगा. डिस्टिलेशन अकर्स बिकॉज ऑफ द डिफरेंस इन वोलेटिलिटी. डिस्टिलेशन के अंदर का एक कंसेप्ट है रिलेटिव वोलेटिलिटी. आई हैव नॉट टच्ड अपॉन दोस टॉपिक्स वेरी मच, बिकॉज इफ यू गो इन टू दोस थिंग्स द फंडामेंटल्स वुड बी लेफ्ट आउट. सो दैट इज व्हाई आई हैव ट्राइड टू फोकस मेनली ऑन द बेसिक्स. सो दो कंपोनेंट है मेरे पास, हमने बात की कंपोनेंट ए और कंपोनेंट बी. टू मेक इट मोर सिंपल, कंपोनेंट ए का बॉइलिंग पॉइंट मैंने कहा था 40, कंपोनेंट बी का 60. उसकी वजह से अप्रोप्रिएटली उनका सेपरेशन हुआ. बट सपोज इफ द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ कंपोनेंट ए वाज 40 एंड कंपोनेंट बी वाज 45, मेरे लिए थोड़ा मुश्किल होता, बिकॉज ए और बी का सेपरेशन शुरुआत में ही जो सपोज से 90-10 जितना हो गया, इट माइट नॉट हैव गॉन थ्रू, शायद 60-40 के रेशियो पे होता. फिर सेकेंड स्टेज में इट माइट गो टू अगेन 70-30, फिर 80-20, फिर 90-10, फिर 95-5. It means the number of stages will increase. इसका मतलब है, the more the difference in volatility, दोनों components की volatility में जितना ज्यादा difference रहेगा, वो components को separate करना उतना ही आसान रहेगा by distillation.
ओके सो रिलेटिव वॉलेटिलिटी का इक्वेशन मैं नहीं बताया, रिलेटिव वॉलेटिलिटी बेसिकली मीन्स डिफरेंस बिटवीन द वेपर एंड लिक्विड कंपोजिशन। हमने यहाँ बात की कंपोनेंट ए और कंपोनेंट बी की 40 और 60 की, सो जो लिक्विड बच गया उसके अंदर द कंपोजिशन इज माइट बी 90% बी और 10% ए, और जो वेपराइज हो गया उसके अंदर द कंपोजिशन इज 90% ए एंड माइट बी 5 or 10% बी। सो डिफरेंस बिटवीन द वेपर एंड द लिक्विड कंपोजिशन इज वेरी लार्ज, उसका मतलब relative volatility is high. Relative volatility we denote by alpha. If the value of alpha is equal to 1, it means agar ye first stage ke baad suppose liquid aur vapor dono ka composition same hai, it means distillation is not possible. Jo liquid hai aur jo vapor hai dono mein composition same hai, that is actually what you also call as azeotrope. Ab evaporate karte hain lekin jo vapors ban rahe uska composition aur liquid ka composition they are same. As a result of which distillation is not possible. So relative volatility alpha ki value jitni zyada hai, the more the value of alpha, the easier is the distillation, easier is the separation. Okay, so guys, this is all that we had to discuss basically today. Volatility, vapor pressure, boiling point, as well as the difference between boiling and evaporation. अगर आपका ये कंसेप्ट जो है क्लियर रहेगा इन दिस सेमेस्टर द सब्जेक्ट्स दैट यू आर द टॉपिक्स दैट यू आर गोइंग टू स्टडी दैट इज डिस्टिलेशन, एडसॉर्प्शन, ड्राइंग, ह्यूमिडिफिकेशन, ह्यूमिडिफिकेशन के अंदर भी वेपर प्रेशर, सैचुरेशन का, ऑल दीज थिंग्स दे आर वेरी इंपॉर्टेंट। डिस्टिलेशन के अंदर वॉलेटिलिटी एज वेल एज वेपर प्रेशर वेरी इंपॉर्टेंट, एडसॉर्प्शन के अंदर भी आएगा, ड्राइंग के अंदर भी द कंसेप्ट ऑफ वेपर प्रेशर इज वेरी मच इन्वॉल्व। प्लीज गो थ्रू दीज कंसेप्ट, this will help you to have a better understanding of mass transfer operation. Okay, so thank you very much for being a wonderful audience.